देखो दोस्तों, यह खरगोश रेलवे ट्रैक पर एक स्ट्रॉबेरी का पेड़ लगाता है। फिर वह रोज उस पेड़ की देखभाल करता है, उसे पानी देता है और बड़े प्यार से पालता है। धीरे धीरे स्ट्रॉबेरी का पेड़ बड़ा होने लगता है और उस पर ढेर सारी लाल लाल स्ट्रॉबेरी लग जाती है। तभी अचानक इस पटरी पर तेज रफ्तार ट्रेन आ जाती है। खरगोश उसे रोकने की पूरी कोशिश करता है, लेकिन ट्रेन स्ट्रॉबेरी के पेड़ से टकरा जाती है और पेड़ नष्ट हो जाता है। कुछ समय बाद उसी जगह पर एक नया स्ट्रॉबेरी का पौधा उगाता है, लेकिन खरगोश रोने लगता है क्योंकि किसी ने इस वीडियो को लाइक नहीं किया और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया।